फ्री सब्सक्राइब कीजिए टेक टू बूम चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं फहद और इस वीडियो में आज हम बिल्ड करेंगे 30,000 रुपीज़ की कीमत की बजट का एक पीसी। और इस बिल्ड के अंदर हम यूज़ करेंगे इंटेल का नहीं बल्कि AMD का Ryzen सीरीज का प्रोसेसर बाकी अदर कंपोनेंट्स के साथ में। क्योंकि जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं इंटेल के अभी जो मदरबोर्ड्स हैं, जो B और H सीरीज के जो मदरबोर्ड्स होते हैं वो अभी तक मार्केट में नहीं आए हैं। मार्च का टाइम चल रहा है 2018 का, लेकिन अभी तक हमें सिर्फ Z सीरीज के ही मदरबोर्ड देखने को मिले हैं जो कि ओवर क्लॉकिंग के लिए यूज़ होते हैं और जो कि काफ़ी कॉस्टली हैं। एटलीस्ट हमें 12,500 रुपये की कीमत से ऊपर ही जितने भी हैं मदरबोर्ड्स मिल रहे हैं इस वक्त। तो इसीलिए बजट गेमर्स का, बजट टेक एंथुसियास्ट का ध्यान रखते हुए हमने इस 30,000 की बिल्ड के अंदर जो बेस्ट पॉसिबल प्रोसेसर है, जो कि इस बजट के अंदर सबसे बेस्ट रहेगा, वो हमने Ryzen का यूज करा। और साथ ही गाइस इस वीडियो के एंड में मैं बताऊंगा कि इंटेल के प्रोसेसर के साथ भी, 8th जनरेशन के इंटेल के प्रोसेसर के साथ भी आप इसी बजट के अंदर किस तरह से आप पीसी बिल्ड कर सकते हैं, वो इस वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा। तो इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए आप आगाज करते हैं। तो वह सबसे पहले जो हमने इसमें AMD का जो प्रोसेसर लिया है Ryzen 3 सीरीज का 220G। ये 4 कोर 4 थ्रेड्स का प्रोसेसर है। 6 MB की हमें इसमें कैश मेमोरी मिलती है और इसके अंदर हमें रेडियन के वेगा 8 ग्राफिक्स मिलते हैं। और इसका जो टोटल पावर कंजम्पशन है वो है 65 वॉट्स का। 65 वॉट्स की इसकी TDP है। तो ये जो हमें प्रोसेसर है वो इसके अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के साथ में हम इसके ऊपर जो गेम्स हैं, जो भी लेटेस्ट गेम्स हैं, वो लो और मीडियम सेटिंग्स के ऊपर आराम से खेल सकते हैं। क्योंकि इसके जो ग्राफिक्स हैं, वेगा 8 ग्राफिक्स जो हैं, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल तो नहीं है, लेकिन हाँ क्योंकि प्रोसेसर जो अपने आप में वो अच्छा है, 4 कोर 4 थ्रेड वाला 3.7 GHz का CPU है, तो इसमें जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स हैं वेगा 8 वो भी अच्छे ग्राफिक्स हैं। इंटेल के कंपैरिजन में हम देखें तो वो जो गेम्स है लेटेस्ट, उन्हें हम मीडियम और लो सेटिंग्स के ऊपर चला सकते हैं। जो बहुत हैवी ग्राफिक्स डिमांडिंग गेम्स हैं, ज़्यादा ग्राफिक इंटेंसिव गेम्स हैं, उनको हम लो सेटिंग्स पे चला के खेल सकते हैं। और जो ज़्यादा ग्राफिक इंटेंसिव नहीं है, CPU इंटेंसिव ज़्यादा है, वो हम मीडियम सेटिंग्स पे भी आराम से इसमें खेल सकते हैं। और जहाँ तक अलग प्रोसेसेस का सवाल है, अलग टास्क का सवाल है, जैसे कि फोटो एडिटिंग, फोटोशॉप, वीडियो एडिटिंग, एडोब के जो सॉफ्टवेयर्स हैं और भी जो भी अलग हमारे वर्क्स हैं, उनको भी आराम से कर ले। और ये प्रोसेसर हमें पड़ेगा लगभग 8,800 से 9,000 रुपये की कीमत का। 8,800 का AMD कंप्यूटर्स के ऊपर अवेलेबल है। और सारे लिंक जितने भी कंपोनेंट्स के हैं वो मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहाँ से जाके आप उनको परचेज कर सकते हैं, जाके देख सकते हैं। तो गाइस जो अगला हमारा कंपोनेंट है वो है हमारा मदरबोर्ड, जो कि हमने यूज़ करा है इसके अंदर गीगाबाइट का GA-B350M गेमिंग 3 मदरबोर्ड। इसके अंदर हमें जो मिलता है सॉकेट वो है AM4 का, जो कि ये प्रोसेसर सपोर्ट करता है। साथ ही ये जो है ओवरक्लॉकेबल मदरबोर्ड है, यानी कि इसके ऊपर अगर हम इन फ्यूचर अगर आप मान लीजिए Ryzen 3 से Ryzen 5 पे आते हैं या कोई ऐसा Ryzen का प्रोसेसर यूज़ करते हैं AMD का जो ओवरक्लॉकेबल है, जो इस AM4 सॉकेट को सपोर्ट करता है, तो उसके अंदर हम इसे आसानी से ओवरक्लॉक कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर B350 चिपसेट दिया हुआ है। B350 चिपसेट का मदरबोर्ड है। और इस लो बजट की कीमत के अंदर ये वाला जो मदरबोर्ड है बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही धांसू। मैं ऐसे बिल्कुल रिकमेंड करूँगा आपको और रिकमेंड कर भी रहा हूँ इसीलिए। हालांकि ऐसा नहीं है कि और भी मदरबोर्ड्स अवेलेबल नहीं है मार्केट में, लेकिन सबसे अच्छा जो मदरबोर्ड मुझे लगा कम कीमत के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फीचर देते हुए, 4 रैम की स्लॉट्स, USB 3.0, 3.1 पोर्ट्स और M2 SSD पोर्ट के साथ में भी, तो ओवरऑल जितनी भी फैसिलिटीज, जितनी भी फीचर चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम कीमत में वो इस मदरबोर्ड में देखिए मुझे, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। तो ये इसके बाद जो लास्ट तो नहीं, मतलब इसके बाद का जो चीज़ है वो है रैम, जो कि आजकल पता है हमें बहुत ज़्यादा कॉस्टली चल रही है, बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गई है रैम की, खासतौर पर ग्राफिक्स कार्ड की। तो क्रिप्टो करेंसीज ने माशाल्लाह क्या कहें बढ़ा रखी है। तो रैम जो हम इसके अंदर यूज़ करेंगे वो करेंगे 8 GB की। सिंगल चैनल की यूज़ कर लें, सही है, क्योंकि इन फ्यूचर अगर अपग्रेड करना हो 8 GB अभी तो सफिशिएंट रहेगी। थोड़ा हमें आगे आके सस्ते हो जाए तब 16 GB कर लिएगा तो आपकी डुअल चैनल बन जाएगी। तो सिंगल चैनल आप 8 GB इसके अंदर यूज़ कर लो। और कोई सी भी 300 MHz या 2800 MHz की मिल रहा है, 7,000 से कीमत 7,000 रुपये की लगभग मिल जाएगी AMD कंप्यूटर्स पे। प्राइसेस जो मैंने देखे आज अप एंड डाउन हो रहे हैं, तो 6,700 की भी मुझे देखी थी रैम, A डाटा की एक रैम है, लिंक मैंने नीचे दे दिया है, तो आप उसे आगे परचेज कर सकते हो सकता है आप जाओ तो फिर से 6-7,000 कर दी उन लोगों ने। तो अगर डिपेंड करता है, मैं मैक्सिमम 7,000 रुपये लगाऊंगा, तो 7,000 रुपये में आप 8 GB की 2800 या 3,000 MHz की रैम, A डाटा वगैरह की, आप कॉर्सेयर की या फिर जी स्किल वगैरह की आप यूज़ कर सकते हो इसमें। बस इतना थोड़ा ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी फ्रिक्वेंसी की ले लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। 2400 MHz की भी बुरी नहीं है, अगर हमें सेम कीमत में, अगर जाहिर सी बात है अच्छी ज़्यादा पावर की रैम मिल रही है, 2800 MHz या 3,000 MHz की मिल रही है, तो हम 2400 MHz की क्यों खरीदें। तो ये वही हमारी रैम की बात, ठीक है भैया। तो सारी चीज़ें मिल मिला के अब आ जाती है हार्ड डिस्क हमारी। हार्ड डिस्क के अंदर क्या है, वही हमारी नॉर्मल
मॉडल जो सबसे मशहूर है, W2 की कैवियर ब्लू हार्ड ड्राइव 1 टेराबाइट की 3000 रुपए की हम इसके अंदर लगा लेते हैं। उसके साथ ही जो हमारा आखिरी तो नहीं, सेकंड लास्ट कंपोनेंट जो बचता है हमारा, वो है हमारा पावर सप्लाई यूनिट SMPS। वो हम इसके अंदर यूज करेंगे सर्किल का 500 वाट का SMPS। कॉर्सर का आप सोचोगे यार, कॉर्सर का हमेशा मैं रिकमेंड कर देता हूँ, लेकिन आज सर्किल का कैसे कर दिया? वो इसलिए करा है दोस्तों क्योंकि कॉर्सर का जो पावर सप्लाई है जो कि बहुत मशहूर है VS450 जो है, उसके अंदर जो हमें मिलते हैं 450 वाट की पावर सेम प्राइस कीमत के अंदर, जो कि सर्किल हमें देता है 500 वाट का। तो हमें सर्किल के इस पावर सप्लाई के अंदर 550 वाट ज़्यादा मिल रहा है, जो कि हमें एक फ्यूचर प्रूफ रखता है। यानी कि अगर हम कोई हैवी ग्राफिक कार्ड ही ज़्यादातर हैवी होता है, प्रोसेसर या कोई भी हैवी लगाते हैं साथ साथ ही, तो हमें पावर कंजम्पशन अगर ज़्यादा होता है तो कोई आराम से हैंडल कर लेगा, कोई सोचना नहीं पड़ेगा यार हमें कि पावर सप्लाई हमारा छोटा ना पड़ जाए, कुछ ना हो जाए। 50 वाट ऑलरेडी हमें सेम कीमत में एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो हम क्यों ना सर्किल का ले लें। और सर्किल अपने आप में एक अच्छी ब्रांड है, ये भी हमें 2700 रुपये की कीमत का पड़ता है सर्किल का पावर सप्लाई, और वो भी हमें कॉर्सर का 450 वाट का VS450 2750 रुपये का पड़ता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पावर सप्लाई यूनिट, जो कि आराम से बेहतरीन तरीके से सारे कंपोनेंट्स को ईजिली जितनी भी पावर का जूस चाहिए वो उनको आराम से पहुंचा देगा। अब भाई ये सारे जितने भी अंदर के सारे कंपोनेंट्स है, अंदर की बात मैं क्यों कर रहा हूँ अभी समझ जाएंगे आप, कि वो सारे तो हमने इकट्ठा कर लिया। अब इन सब चीज़ों को हम जोड़ना किसमें है, वो भी तो रह गया है अभी, इसलिए मैंने सेकंड लास्ट कहा था। तो हमारा जो लास्ट कंपोनेंट है वो है हमारा कैबिनेट। जी हाँ, जो कि सारी चीज़ों को इकट्ठा करके एक जगह रखता है। तो भैया इसमें हमने जो कैबिनेट यूज़ करा है वो यूज़ कर लिया है 3000 रुपये की कीमत का, क्योंकि भैया अगर ज़्यादा सस्ता यूज़ कर दूंगा तो कहोगे फहद भाई आपने तो शो ऑफ करने का हमें मौका ही नहीं छोड़ा, बिल्कुल भी एकदम ही नीचे ढकेल दिया। हमारे जो इतने प्यारे प्यारे नए नए कंपोनेंट्स हैं, राइजन हो गया, ये कुछ हो गया, हमें चलो RGB LED लाइट्स भी लगा लें तो वो दिखेंगी कैसी हमारे दोस्तों को, थोड़ा शो ऑफ भी तो होना चाहिए ना। तो इसलिए शो ऑफ का आप लोगों का ध्यान रखते हुए मैंने 3000 का कैबिनेट इसमें यूज़ करा है। ज़्यादा ऊपर जाओगे तो आप कोई सा भी ले लो, आपकी मर्जी है, लेकिन बजट में रहना है, बजट का भी ख्याल रखते हुए। तो मैंने जो इसके अंदर लिया है वो लिया है कॉर्सर कार्बाइड सीरीज का CC 901107 इसका आगे का जो है 9011 जितना भी नंबर है ऐसा लगता है किसी का टेलीफोन नंबर बता रहे हैं, कुछ ज़्यादा ही लंबा कर दिया है। तो खैर ये कैबिनेट जो है बहुत अच्छा है, स्पेक 01 कैबिनेट है। इसमें 3 स्पेक्स यानी कि 3 वर्जन हैं, स्पेक 01, स्पेक 02, स्पेक 03। स्पेक 03 लगभग 5000 की रेंज का पहुंच जाता है। बजट और वाला ले लेना, जिसको अच्छा रिकमेंड करूंगा। दूसरा सर्किल का नया है RGB फैंस के साथ में, वो ले लेना, जिसमें साइड में टेम्पर्ड ग्लास भी मिलता है। मॉडल अभी याद नहीं मुझे, नीचे डाल दूंगा लिंक उसका भी। तो हमने 3000 का खैर इसके अंदर बजट जो है वो हमारे उसको देखते हुए यूज़ करा है, और ये वाला हमने कैबिनेट यूज़ करा है। इसमें हमारा बेहतरीन तरीके से शो ऑफ भी हो जाएगा, सारा साइड से पैनल से ग्लास पैनल है, सब चीज़ अंदर की देखिए, दूर से ही सारे अपने कंपोनेंट का आप नज़ारा दिखा सकते हो इस कैबिनेट के अंदर, अपने सारे ही कंपोनेंट्स का, अपने दोस्तों को या जिसको भी आप चाहते हो। और ओवरऑल वैसे भी कैबिनेट जो है काफ़ी अच्छा है। अब काफ़ी खैर तारीफें हो गई इस कैबिनेट की। अब हम अपना फाइनल बता देते हैं, सारे प्राइस को काउंट कर लेते हैं। तो सारे हम जैसे ही प्राइस को ऐड करते हैं तो लगभग हमें पड़ता है अराउंड 30 से ऊपर का, यानी कि अराउंड 31,000 रुपये का अगर राउंड फिगर में हम करें तो 1000 रुपये ज़्यादा आ रहा है, कोई नहीं, क्योंकि मैंने आपके लिए कैबिनेट रखा है। कैबिनेट आप 2000 का खरीद लो, कोई दिक्कत नहीं है, 30,000 का बजट बैठ जाएगा। शो ऑफ नहीं हो पाएगा इतना अच्छा, लेकिन हाँ अगर शो ऑफ भी करना है, ज़रा बढ़िया सा लेना है थोड़ा कैबिनेट, तो 1000 रुपये ज़्यादा डाल के एक बार ले लो। कौन से कैबिनेट बार बार चेंज कर रहे हैं, तो इसलिए 1000 रुपये ज़्यादा डाल के कैबिनेट हमने एक अच्छा सा ले लिया है कॉर्सर का। तो इसलिए हमारा टोटल बजट राउंड फिगर के अंदर 31,000 का बैठ रहा है। तो 31,000 की कीमत के अंदर हमारा जितना भी PC कंपोनेंट्स है वो हमारे गेम्स को सारे मिला करके बहुत अच्छे से चला लेंगे। बस वही चीज़ रहेगी कि ग्राफिक इंटेंसिव गेम जो ज़्यादा है, ज़्यादा ग्राफिक्स की ज़रूरत है, उनको आपको लो पे करना पड़ेगा। जो मीडियम ग्राफिक्स हैं, प्रोसेसर इंटेंसिव ज़्यादा है, वो आपको आराम से मीडियम सेटिंग्स पे भी अच्छे FPS दे देंगे। तो गाइज अब मैं उसकी बात करता हूँ जो मैंने वीडियो के एकदम शुरू में कहा था, यानी कि इसमें इंटेल के साथ इसी बजट में कैसे बना सकते हैं। तो गाइज अभी जो इंटेल के प्राइसेस चल रहे हैं मदरबोर्ड के, वो है Z सीरीज के बहुत ही हाई, तो इसलिए हम इंटेल की इस बजट में बना नहीं सकते। तो ये आप बना सकते हो जब भी आपके पास इंटेल के मदरबोर्ड अवेलेबल हो जाए मार्केट के अंदर, B और H वाले मदरबोर्ड, जो कि जितने का इस बिल्ड के अंदर हमने मदरबोर्ड लगाया है, इसी बिल्ड के मदरबोर्ड के कॉस्ट के अंदर ही वो पड़ेंगे, यानी कि 6-7 हज़ार रुपये मैक्सिमम 6-6.5 की। जो वो वाला बोर्ड जैसे ही मार्केट में आ जाए, हो सकता है आप वीडियो अगर ये 1 आध महीने बाद देख रहे हो, आपके सामने आ गई हो और वो वाले मदरबोर्ड मार्केट के अंदर हो, तो आप बना लेना अपना सीधा सीधे इस बिल्ड को छोड़ करके, यानी पूरी बिल्ड को नहीं, प्रोसेसर और इसका मदरबोर्ड छोड़ करके इंटेल का i3 8100 8th जनरेशन CPU, जो कि 4 कोर 4 थ्रेड वाला CPU है, और जो कि हमें लगभग 9,500 रुपये कीमत का पड़ता है। यानी कि AMD का जो Ryzen 1300X जो चल रहा है वो इतनी कीमत का है, तो इतने का ही पड़ेगा, 500-700 रुपये का फर्क पड़ जाएगा। लेकिन 9-9,500 रुपये की कीमत में
जो वो आपको परफॉर्मेंस देगा। तो जितने भी राइजन के 3 सीरीज की जितने भी सीपीयू है उनकी तो धच्चियाँ उड़ा के रख दी हैं उसमें कि बेहतरीन ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। वो ये समझ लिए इंटेल के जो i5 सीरीज के जो सीपीयू हैं वो समझ लिए उन्होंने मैनिपुलेट करके i3 बना करके दे दिया है, क्योंकि 4 कोर और 4 थ्रेड दे दी है और जिसकी पावर फ्रिक्वेंसी भी 3.6 गीगाहर्ट्ज़ की है। तो ये बहुत ही बेहतरीन सीपीयू है। जैसे ही अगर मदरबोर्ड सस्ते में अवेलेबल हो जाए, क्योंकि ओवरक्लॉक तो हमें करना नहीं है और ना ही ये प्रोसेसर हो सकता है इंटेल वाला इस जनरेशन का i3, तो इसीलिए हमें इसके लिए बेसिक मदरबोर्ड लेना है। और जैसे ही वो मदरबोर्ड मिल रहा है तो इसके आपके प्रोसेसर इस बिल्ड के अंदर चेंज कर देना। 1000 रुपये का मैक्सिमम 1000 रुपये का फर्क पड़ जाएगा, 32,000 का आपको पड़ जाएगा, लेकिन 32,000 में ज़बरदस्त मिल जाएगी आपको परफॉर्मेंस। लेकिन हाँ, हमें ग्राफिक्स नहीं मिलेंगे इतने अच्छे। ग्राफिक्स हैं हमारे इसके ज़्यादा अच्छे राइजन 3 वालों के अंदर, तो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के अंदर उसमें बहुत ज़्यादा आप अच्छे गेम्स तो नहीं खेल पाओगे, लेकिन ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत अच्छी मिल जाएगी। तो बस ये देख लो अपने जो भी आपका यानी कि ज़रूरत है, ज़रूरत के मुताबिक यानी क्या काम करना है तो उस हिसाब से इंटेल कर लेना। सोचो आप ज़्यादा गेम तो खेलने नहीं है, इंटेल का भी ख़रीद लेता हूँ, ग्राफिक कार्ड बाद में ख़रीदूंगा तो आप इंटेल का बना लेना। लेकिन अगर आपको ये हो प्रायोरिटी गेम ही खेलने हैं मुझे, लगाते ही साथ ही वीडियो एडिटिंग हैवी ग्राफिक्स रिलेटेड ही काम ज़्यादा करने हैं मुझे, तो भैया आप राइजन का ले लेना प्रोसेसर सीधे। वही वीडियो अब बहुत लंबी हो आएगी, आप इसको यहीं पर ही ख़त्म करते हैं। 30,000 रुपये की कीमत के बजट के बिल्ड के पीसी को। और अगर ये पसंद आए वीडियो तो इसे लाइक कर दिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो इसे सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ढेर सारे ऐसे ऑसम कंटेंट इस चैनल के ऊपर लेके आता रहता हूँ। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं जल्दी हम एक नई वीडियो के अंदर। तो गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।